अस्सलाम वालेकुम। तो आज की जो हमारी वीडियो है ये आप देख सकते हैं, ये हमारा इंजन 420 है और इसका 10 नंबर जो सिलेंडर था उसका टेम्परेचर जो है बहुत हाई हो रहा था। तो इससे जो है मुझे चेक करने के लिए जो है मुझे 10 नंबर सिलेंडर के पास जाना पड़ा। तो यहाँ पे जो है जब मैंने चेक किया तो यहाँ पे जो है टेम्परेचर बहुत ज़्यादा प्रेशर भी क्रिएट हो रहा था, ठीक है? तो उसके बाद जो है मैं कॉटन लेके आया, तो कॉटन के थ्रू जब मैंने चेक किया तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है प्रेशर जो है वो बन रहा था, ठीक है? तो इसका जो मतलब था वो ये था कि जो हमारा एग्ज़ॉस्ट है उसमें जो है एग्ज़ॉस्ट मैनिफ़ोल्ड में जो है वो लीकेज आ चुकी है। तो बाकायदा जो है मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो इसकी इंटरनल कंडीशन ये थी कि इसके जो बोल्ट थे वो ढीले हो गए थे, ठीक है? मतलब कि लूज़ हो गए थे, ठीक है? लूज़ होने के बाद एक बोल्ट जो था वो इसके मैनिफ़ोल्ड के कवर में गिरा हुआ था, ठीक है? अच्छा ख़ैर, तो इसके बाद क्या किया कि इसका जो है पूरी तरीके से इसका जो मैनिफ़ोल्ड कवर है वो खुलवाना पड़ा। तो खोलने के बाद तो इसकी जो कंडीशन थी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ हमने कवर खुलवा दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने 3 बोल्ट जो थे वो खोल दिए थे। तो एक बोल्ट जो था वो इसके अंदर टूट गया था, ठीक है? अब टूटने के बाद क्या है कि वो आपको और मज़ीद दिखा देता हूँ, ठीक है? क्लियर करके ये आप देख सकते हैं। तो इसका जो हेड था वो बिल्कुल टूट गया था और बोल्ट जो है वो अंदर फँस गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास 3 एल की बोल्ट हैं, ठीक है? तो उसके बाद क्या किया कि सर्विस टीम को बुलाना पड़ा ताकि इसको प्रॉपर तरीके से मज़ीद और क्लियर तरीके से चेक किया जाए, ताकि जो है इसको प्रॉपर तरीके से इस पे काम किया जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है? उसके बाद क्या किया कि कुछ बोल्ट बहुत ज़्यादा टाइट होते थे तो उसको हमें ग्राइंडर से काटना पड़ा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमें सर्विस टीम से काम करवाना पड़ा। अच्छा, एक और ख़ास चीज़ बता देना चाहता हूँ, जो भी हमारे पुराने चैनल पे थे तो उस पुराने चैनल का ज़रा-सा अकाउंट का मसला आ गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है हमारा पुराना चैनल जेनसेट एन4, ठीक है? तो इस पे जो है आइंदा के बाद जो है वीडियोज़ वग़ैरह अपलोड नहीं होंगी, तो हमने जो है एक न्यू चैनल बना दिया है। सेम नेम है, बस उसके आगे जो है हमने लिखा हुआ है 2.0 जेनसेट इन्फो 2.0। तो अभी जो है मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है हमारा जेनसेट इन्फो 2.0। तो इस पे जो है हम फिर से जो है कोशिश करेंगे कि ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएँ और मज़ीद ज़्यादा बेहतर तरीके से हम इस पे वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो कोशिश करें कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है? इसके अलावा जो है, जो भी फ़ेसबुक पे जो भी मेरी वीडियोज़ वग़ैरह देख रहे हैं, तो यहाँ पे जब आप कमेंट्स में जाएँगे तो यहाँ पे एक लिंक है, तो जब आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट जो है आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जो है आ जाएँगे। तो कोशिश करें कि इसको जो है पूरी तरीके से जो है इस चैनल को भी सपोर्ट किया जाए। तो काइंडली जो है ये आपसे मेहरबानी होगी कि आप इसको भी पूरी तरीके से सपोर्ट करें, ताकि जो है मैं इस पे वीडियोज़ वग़ैरह अपलोड करूँ, ठीक है? बाकी जो थी आज की वीडियो जो थी वो हमारी यहीं तक ही थी, तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।